what we have seen, given a field isomorphism, field homomorphism, non-zero field homomorphism, of course, any field homomorphism, I mean, can be assumed non-zero by default because we will not talk about zero field homomorphism, right? So field homomorphism we always stands for non-zero field homomorphism. So given a field homomorphism, yesterday we have seen we can construct another field which is isomorphic to K. So what is happening here? K contains an isomorphic copy. What is that? Phi of F. Phi of F is isomorphic to F because non-zero field homomorphism, so 1-1, so F is isomorphic to its image. Image is a subfield of K. So basically, what is happening? K contains an isomorphic copy of F. So with this K, we can construct another field L where the containment in actual sense. So F contains L in actual sense instead of containing isomorphic copy, right? That's what we have seen yesterday. And further, this L has some nice property that if you have any polynomial here fx, then you have a corresponding polynomial f dash x. If it has a root here beta, then if this map is psi, so psi beta will be a root of fx. So that means f psi beta is zero. So that's what all we have seen yesterday. Okay. So to see a concrete example for this, the real field contained in complex field, it is the best example that will give you a clear picture how this is happening, right? So you know कि R से C में एक field homomorphism है. So basically, any element here, phi of A, you are visualizing in C via A plus IB. Right? So when you apply this construction process, right, you are getting another field. Let's call it C dash, which is isomorphic to C. But the only difference is कि यहाँ आर के एलिमेंट्स को आप देख रहे हो ए प्लस आई जीरो. दैट्स हाउ यू आर विजुलाइजिंग एलिमेंट्स ऑफ आर इन सी, बिकॉज एलिमेंट्स ऑफ आर यू आर विजुलाइजिंग वाया इट्स फाई इमेज. सो आर के एलिमेंट्स को आप ऐसे देख रहे हो. यहाँ पे सी डैश में आर के एलिमेंट्स सिंपली कंटेनमेंट है, प्रॉपर कंटेनमेंट है. सो ए को यही देख रहे हो. इज इट फाइन? तो कहीं कुछ कंफ्यूजन हो पीछे इस इसके प्रूफ में, अप्लाई दिस प्रोसेस इमीडिएटली ऑन आर कंटेंड इन सी, यू विल गेट द क्लियर पिक्चर कि हाउ दिस प्रोसेस वर्क्स एंड व्हाट इज हैपनिंग, राइट? दिस एग्जांपल विल हेल्प यू इन अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज हैपनिंग हियर. इज दैट फाइन? फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे क्या था, एक्स स्क्वायर प्लस वन इज ए पॉलिनोमियल ओवर आर, राइट? दिस पॉलिनोमियल हैज अ रूट हियर. द पॉलिनोमियल मीन्स द करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल. सो करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल अभी सी पे क्या हुआ? सो यहाँ पे है कॉफिशियंट वन, यहाँ आप देखोगे इसको वन प्लस आई जीरो, इट इज द करस्पॉन्डिंग एलिमेंट. देन एक्स स्क्वायर, देन वन, सो अगेन इट इज प्लस वन प्लस आई जीरो, इट इज द करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल ओवर सी. एंड दिस पॉलिनोमियल यू नो हैज अ रूट इन सी, राइट? दिस पॉलिनोमियल हैज अ रूट हियर. व्हाट इज दैट? जीरो प्लस आई इज अ रूट इन सी, राइट? सो
Accordingly, this polynomial here, x square plus 1, has a root. What is that? इसका यहां से यहां पे जो आप इमेज देखोगे, 0 plus i will remain same, 0 plus i. ठीक है, अगर वो मैप लगाओगे आप, तो वहां पे मैप में क्या था कि अगर एलिमेंट r में है तो यहाँ पे phi a है, अदरवाइज r से बाहर है तो वो रिमेन्स सेम रहता है. तो ये जो एलिमेंट है 0 plus i, इट इज नॉट इन द इमेज ऑफ phi. Not in the image of phi, so under this map it will remain same, 0 plus i. So 0 plus i is the root of this polynomial. Is that fine? ठीक है, so कुछ भी confusion हो इस construction process में, immediately apply this construction process to this example. This will help you to give a clear picture. What is happening? Is that fine? Yes, sir. Okay. So, all right. Let's start something new. So, fine. Suppose you have a field F. Any field F. And suppose you have any polynomial fx over this field. And now the natural question is there exist an extension given any field? So field means an algebraic structure with two operations satisfying certain properties. That's the only information you are having. So given a field and given any polynomial over that field, is there exist an extension of F in which Fx splits completely into linear factors? Means that extension contains all the roots of the given polynomial fx. That is, an extension of f containing all the roots of fx. ठीक है, इज दैट फाइन? सो आई थिंक रियल फील्ड के ऊपर तो आपको यू नो द आंसर. इफ आई टेक एफ टू बी द रियल फील्ड, यू नो द आंसर. यस, कॉम्प्लेक्स complex field, because complex, any polynomial over R, any polynomial splits completely in C, right? In fact, we will define algebraically closed field later. So algebraically closed field bolte hain when a field F is algebraically closed if any polynomial over F splits completely in F. So C, the complex field, is algebraically closed field. Means any polynomial over C splits completely in C. So that means over the complex field, you cannot have any irreducible polynomial of degree greater than equal to. Right?
So degree one polynomials are the only irreducible polynomials over the complex field. Okay, so R ke upar to you know ki it's fine. It is true over any arbitrary field. So first thing, first we establish this result by taking irreducible polynomial. And once we establish the result for irreducible polynomial, then we'll establish for polynomials in general. So this next theorem answers this question positively for irreducible polynomials. So let's F be a field and Px in Fx be an irreducible polynomial. Then there exists an extension K containing an isomorphic copy of F in which the corresponding polynomial has a root. And once this is, by immediately applying the previous exercise, once you have a field K containing an isomorphic copy of F, you can actually find a field L. You can actually construct a field L containing F in actual sense where Px has a root. So this bracketed part follows immediately from the previous exercise. Sorry, containing the field F. And this is isomorphic to K. तो मे बी यहां ब्रैकेट में लिख देता हूं. इन विच एफ एक्स हैज अ रूट. इज दैट फाइन? सो फर्स्ट थिंग, पहले तो ये इसको समझ लो क्योंकि करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल इसको बार बार वी विल यूज. सो फर्स्ट थिंग, व्हाट यू मीन बाय करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल? एफ से के पर फील्ड होम है फाई. राइट, दिस फाई इंड्यूसेस ए रिंग isomorphism, ring homomorphism. Isomorphism of course may not be onto, so I hope you understand by isomorphism we mean ke one one homomorphism hai, right? May not be onto. Isomorphic bolenge to it implies onto as well. So then phi induces a ring isomorphism. What is that? Let's call it phi dash.
from the polynomial ring in x over f to polynomial ring in x over k. And this is given by phi dash of any polynomial summation ai xi I 0 to n. This will simply go to summation I 0 to n phi of ai and xi. So coefficients ko phi se map kara, that's it. Is that fine? So it is an easy exercise to verify that this map, induced map, this is phi dash, is isomorphism. So please verify, I'm leaving to you. This phi dash preserves addition, preserves multiplication, and it's 1-1 map, right? So by calling here corresponding polynomial, Px ek polynomial hai f ke upar, by calling corresponding polynomial in k, I simply mean phi dash of Px. Is that fine? Is that fine? Yes, sir. Statement mein, by writing this corresponding polynomial, I simply mean phi dash of Px has a root in k. All right, so let's see the proof. So I will establish only up to here, and this bracketed portion follows immediately from the previous exercise. So let's see the proof. So find what you do, consider fx quotient ring, fx mod ideal generated by px. So I think we have proved earlier that it's a field. Is that fine? Yes, sir. Yes, sir. हमने किया है दैट इफ पी एक्स इज इरिड्यूसिबल देन दिस कोशिएंट रिंग इज अ फील्ड. ओके, सो लेट्स कॉल इट के. देन के इज अ फील्ड. ऑल राइट, consider simply the projection map. So elements isme k mein kaise hain, basically they are the cosets of ideal generated by this, cosets of this ideal, these are the elements in the quotient ring. Okay, so consider the projection map from fx to f to this. So basically what is happening, f contained in fx, you know, ठीक है, और ये तो कह रही इक्वालिटी नहीं होता, x इनडिटर्मिनेट है. सो f contained in fx और fx से k पे एक प्रोजेक्शन मैप है आपके पास, नेचुरल प्रोजेक्शन. तो पाई को, दिस इज पाई, सो कंसिडर दिस मैप पाई एस, इसका रेस्ट्रिक्शन एफ पे कंसिडर करते हैं. सो कंसिडर पाई फ्रॉम एफ टू के, एंड के यू नो एफ एक्स मॉड पी एक्स, के इज दिस फील्ड वेयर पाई ऑफ एनी एलिमेंट ए विल सिंपली गो टू A plus ideal generated by Px. So A will go to this coset, and this is for all A in F. Okay. तो ये non-zero field homomorphism है.
एफ भी फील्ड है, के भी फील्ड है, और ये नेचुरली नॉन जीरो तो है ही. इज दैट फाइन? बिकॉज वन विल गो टू वन प्लस पी एक्स, वन प्लस आइडियल जनरेटेड बाय पी एक्स कैनॉट बी इक्वल टू पी एक्स. इज दैट फाइन? यस सर सो देन पाई इज अ नॉन जीरो फील्ड होमोमॉर्फिज्म. एंड हैंस वन वन. सो दैट इज पाई इज अ फील्ड आइसोमॉर्फिज्म. ऑल राइट. सो अभी आपके पास एफ से के में एक फील्ड आइसोमॉर्फिज्म आ गया. फाइन. नाउ कंसीडर द करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल. सो यू नो दिस पाई इंड्यूसेस रिंग होम. रिंग आइसोमॉर्फिज्म इनफैक्ट लेट्स कॉल इट पाई डैश फ्रॉम एफ एक्स टू के एक्स एंड दिस विल बी गिवन बाय समेशन आई ए आई एक्स आई आई पाई डैश. दिस इज सिंपली समेशन पाई ऑफ ए आई एक्स आई. So that is how. Fine. So what I want to show that this polynomial corresponding to Px has a root in K. This is what I want to show. Okay. So let's px be, maybe you can call, let's say alpha 0, alpha 1 x, so on up to alpha n x n. It's a polynomial you know in fx. All right. Then p dash x, which is the corresponding polynomial, which is pi dash px, it will be, when you apply, so it is simply pi of alpha naught pi of alpha 1 x so on pi of alpha n x n. Right, substitute karenge isko. So what you will get, ऐसा करते हैं उसको कुछ बोल देते हैं, कुछ आइडियल के कुछ नाम दे देते हैं, सो दैट के बार बार वो लिखना ना पड़े. सो के विल बी सिंपली एफ एक्स मोड आई. ओके okay. तो ये हो गया आपका अल्फा नॉट प्लस आई अल्फा वन प्लस आई डॉट एक्स अल्फा एन प्लस आई एक्स पावर एन. इज दैट फाइन? ठीक है. Now the way we define addition and multiplication in the quotient ring. So can I write this as alpha naught alpha 1
एक्स सो ऑन अल्फा एन एक्स एन प्लस आई, इज इट फाइन? सिंपली बाई डेफिनेशन ऑफ एडिशन एंड मल्टीप्लीकेशन इन द क्वोशेंट रिंग, इज दैट फाइन? यस सर। ओके, एक्चुअली थोड़ा कंफ्यूजन शायद आपको इसलिए हो रहा होगा क्योंकि एक्स इधर भी है और एक्स उधर भी है. तो व्हाट यू कैन डू इज कि अगर कुछ कंफ्यूजन हो रहा है तो ऐसा करो, क्योंकि बिकॉज यहाँ पे इसको टी कर देते हैं, सो प्रोबेबली इट विल गिव यू एक और इनडिटर्मिनेट ले ले लेते हैं, दैट विल गिव यू ए क्लियर पिक्चर. दिस इनडिटर्मिनेट लेट्स कॉल इट टी, सो एक्स टी इनडिटर्मिनेट. क्योंकि अभी एक्स अगर आप के ऊपर ले रहे हो तो वो अभी एल्जेब्रिकली इंडिपेंडेंट नहीं रहा ना, तो बिकॉज वी वांट टू टेक दिस एज एन इंडिटर्मिनेट, राइट? सो इसलिए इसको टी कर दिया. तो अब ये जो मैप है, जो करस्पॉन्डिंग मैप है, वो हो जाएगी आपका दिस इज टी पावर आई. तो पी एक्स आपका ये पॉलिनोमियल है, पी डैश एक्स पाई डैश पी एक्स, दिस इज नाउ दिस विल बी टी टी पावर एन टी टी पावर एन. तो ये अभी यहां पे हो जाएगा ये पॉलिनोमियल टी टी पावर एन, इज दैट फाइन? ठीक है, ओके. सो नाउ द पॉइंट इज कि ये जो पॉलिनोमियल है इसको एवेल्युएट करते हैं एट इमेज ऑफ एक्स अंडर पाई, सो दैट मीन्स पाई डैश ऑफ एक्स पे. सो वॉट इज पाई डैश ऑफ एक्स? पाई डैश ऑफ एक्स इज टी. ठीक है, इज दैट फाइन? यस यस. तो सॉरी, वेट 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 वेट. वेट, if it is this then so basically one plus I and then t. So, no. Pi dash x t, that's fine. Kuch confuse. Just wait, huh? Please give me some time. या कम बैक. सो
Fine. So what is happening? Am I audible? Yes, sir. Okay, You fine, are. fine, fine, fine. Fine. So what is happening? That is fine. Pi of x is t. Nothing wrong in that. But what is pi of this is fine. So there is an element in k. What is that? X plus I. K ke andar ek element hai. X plus I. Is that fine? Coset of I by X. ठीक है. इस एलिमेंट को व्हाट आई वांट टू शो दैट दिस एलिमेंट इन के इज अ रूट ऑफ करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल ओवर के. तो करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल के के ऊपर कौन सा आया मेरे पास? ये आया पी डेस एक्स. ठीक है. सो अब ये एक्चुअली आई मीन के के ऊपर ले रहे हैं तो ये एक्स नहीं रहेगा ना, फिर टी हो जाएगा. इसको पी डेस टी कर देता हूँ. So, I mean this coset of x by I, x plus I, this is element in K and this will be a root of P dash T. So then P dash of x plus I, what is this? So, alpha naught, alpha 1, x plus I, alpha n, x plus I power n, and then maybe you can use this bracket and then ye plus I. That's how the it is. Okay. The way we define addition and multiplication in this quotient ring, can I write this as, this is same as alpha 0 plus alpha 1 x alpha n x n plus I. कुछ कंफ्यूजन है इसमें? यस. अगर कुछ कंफ्यूजन है तो व्हाट व्हाट वी कैन डू, ऐसा करते हैं कि इस पूरे को यहां से हटाते हैं जरा. दिस इज फाइन. पाई डैश ऑफ पी एक्स, इसको हटा दो यहाँ से. देन यू विल बी एबल टू सी व्हाट इज हैपनिंग. ओके, कम बैक. सो इसको जरा वापस एक बार फिर से रिपीट करता हूँ आर्ग्यूमेंट, यू मे हैव सम कंफ्यूजन. सो वी कंसीडर दिस फील्ड के विच इज, ओ सॉरी, दिस कोशेंट रिंग एफ एक्स मॉड पी एक्स, एफ एक्स मॉड आइडियल जनरेटेड बाय पी एक्स. देन यू नो दिस के इज अ फील्ड बिकॉज पी एक्स इज एन इररिड्यूसिबल पॉलिनोमियल. सो आइडियल जनरेटेड बाय इररिड्यूसिबल पॉलिनोमियल्स are maximal ideals, so it's a field. All right. Then we considered the map, natural projection map pi from F to K. So any element pi of A, it is
the coset of A by ideal generated by PX, right? Or coset of A by I. So it's a non-zero field homomorphism. Non-zero field homomorphism है तो one one है, one one है तो that means field isomorphism है, right? So pi is a field isomorphism. That means K contains an isomorphic copy of F. So K contains pi of F. Pi of F isomorphic to F. That's what is happening. Okay. Then this pi induces a ring home from fx to kt. X indeterminate, x and t both are indeterminate. ठीक है. तो x को यहाँ पे मैंने अवॉइड किया बिकॉज x इज नो मोर इंडिटर्मिनेट ओवर k. इज दैट फाइन? x अभी k के ऊपर, f के ऊपर तो वो एल्जेब्रिकली इंडिपेंडेंट है, दैट इज फाइन. बट x के करस्पॉन्डिंग यहाँ पे क्या आया? x प्लस आई इज नो मोर एल्जेब्रिकली इंडिपेंडेंट ओवर k. डू यू एग्री विद दिस? इज दैट फाइन और नॉट? ओके, जस्ट वेट वेट, विल कम बैक टू दिस क्वेश्चन. विल जस्टिफाई दिस स्टेटमेंट दैट दिस एक्स प्लस आई इज नो मोर एल्जेब्रिकली इंडिपेंडेंट ओवर के. विल कम बैक टू दिस, फाइन? फॉर ए मोमेंट एज्यूम दिस. सो पाई इंड्यूसेस ए रिंग होम फ्रॉम एफ एक्स टू के टी. के एक्स एंड टी आर इंडिटर्मिनेट्स एंड दिस रिंग होम इज लाइक दिस. ठीक है, तो एक्स जाता है टी पे. रिंग होम हम कैसे डिफाइन कर रहे हैं? एक्स गोज टू टी एंड कॉफिशियंट्स आर मैप्ड बाय एनी एलिमेंट ए विल बी मैप्ड बाय पाई ऑफ ए. दैट्स हाउ द मैप वर्क्स. ठीक है, बिकॉज दिस रिंग इज जनरेटेड बाय एक्स ओवर एफ. तो एफ की इमेज पता है, एक्स की इमेज पता है, तो आई विल बी एबल टू फाइंड द इमेज ऑफ एनी एलिमेंट. सो एक्स की इमेज पता है, एफ के एलिमेंट्स की इमेज पता है, आई कैन फाइंड द इमेज ऑफ एनी एलिमेंट. सो दैट्स हाउ द पाई डैश इज. ओके, नाउ पी एक्स एक पॉलिनोमियल है एक्सेस एफ में एक्स. सिर्फ पाई डैश एक्स नहीं, इसमें टी प्लस आई नहीं होना चाहिए क्या? नहीं, आई मीन ये जो के जो एलिमेंट है वो कोसेट है, राइट? इज दैट फाइन? यस सर, तो के पाई ऑफ ए आई कोसेट है. एक्स का कोफिशियंट ये है वो सिंपली वन है। नहीं, सिंपली उसको ऐसे नहीं देखो मैप. ये दिस रिंग इज जनरेटेड बाय एक्स ओवर एफ. ठीक है, एनी एलिमेंट इन दिस रिंग यू कैन राइट इट एज अ फाइनाइट लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ ए आई एंड पावर्स ऑफ एक्स. ठीक है, तो दैट मीन्स अगर मुझे एक्स की इमेज पता है और एफ के एलिमेंट्स की इमेज पता है, देन आई कैन फाइंड एनी इमेज ऑफ एनी एलिमेंट इन एफ एक्स. ठीक है, तो इस रिंग होम को कैसे डिफाइन कर रहे हैं हम? एक्स जाता है टी पे, ए आई जाता है पाई ऑफ ए आई पे, राइट? सो दैट इज हाउ इट वर्क्स. ठीक है, इज दैट फाइन? सिर्फ एक बार 2x की बताना क्या इमेज आएगी। 2x, तो 2 तो मुझे पता नहीं ना f में है कि नहीं. आप बोल रहे हो 2 टाइम्स है, 2 टाइम्स 1 ऑफ f, यही तो बोल रहे हो आप? दिस इज व्हाट प्रोबेबली यू आर आस्किंग. इज दैट फाइन? यही पूछ रहे हो ना? यस सर, ओके, तो ये 2 टाइम्स 1 ऑफ f सिंपली x प्लस x ही हो गया. तो ये t प्लस t जाएगा. इज दैट फाइन? ओके सर। ठीक है. बट ऑफ कोर्स आई मीन जो आप जो पूछ रहे हो, मैं वन यहाँ पे है एफ में, तो वन तो नेचुरली हमेशा वन पे ही जाता है. तो बट यहाँ पे वन क्या है? व्हाट इज वन इन के टी?
आई वन विल ऐसे बी वन, यस नो, वो तो जीरो एलिमेंट है, आई तो जीरो एलिमेंट है, सर यस सर तो वन क्या है यहाँ पे, वन प्लस आई, इट्स वन इन के, ठीक है। सो इज दैट फाइन। पी एक्स है एफ एक्स पे पॉलिनोमियल, करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल हो गया पी डैश टी, पी डैश टी इज सिंपली पाई डैश ऑफ पी एक्स, इज दैट फाइन। यहां तक कुछ कंफ्यूजन, एनी डाउट सो फार? ओके, इन केस नो डाउट, सो दिस पी डैश टी हैज अ रूट एक्स प्लस आई, एक्स प्लस आई एलिमेंट कहाँ है, के में। इसको अब देखते हैं, पी डैश ऑफ एक्स प्लस आई, दिस इज पाई डैश ऑफ पी, और एक्स को रिप्लेस करेंगे हम लोग एक्स प्लस आई से, ठीक है। तो कॉफिशियंट पाई ऑफ अल्फा नॉट प्लस आई, पाई ऑफ अल्फा वन प्लस आई, एक्स एक्स विल बी टी, और एवेल्युएट कर रहे हैं एक्स प्लस आई पे, तो एक्स प्लस आई एंड सो ऑन, पाई ऑफ अल्फा एन, अल्फा एन प्लस आई, बिकॉज दिस पाई डैश इज अ रिंग होम प्रिजर्व्स मल्टीप्लीकेशन, सो पाई डैश ऑफ एक्स पावर एन, इट इज पाई डैश ऑफ एक्स होल पावर एन। नाउ पाई डैश ऑफ एक्स यू नो इट इज टी है, डी बट टी को हम एवेल्युएट कर रहे हैं, आई मीन इस पॉलिनोमियल को एवेल्युएट कर रहे हैं एक्स प्लस आई पे, राइट। तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स प्लस आई देन होल पावर एन, इज दैट फाइन नाउ? यहां तक कुछ कंफ्यूजन? अब आप एडिशन और मल्टीप्लीकेशन जो कोशेंट रिंग में हम लोग डिफाइन करते हैं उसका डेफिनेशन यूज करते हैं। सो फर्स्ट एलिमेंट में तो कुछ लग नहीं रहा, दैट इज फाइन, अल्फा नॉट प्लस आई। ये प्रोडक्ट कैसे डिफाइन करेंगे, जल्दी बताओ। अल्फा वन डॉट एक्स प्लस अल्फा वन डॉट एक्स प्लस आई, दैट्स हाउ वी डिफाइन द प्रोडक्ट। कोशेंट रिंग में ऐसे ही तो जाते हैं, ए प्लस आई डॉट बी प्लस आई, ए प्लस ए बी, आई मीन ए बी डॉट प्लस आई एंड सो ऑन। इसको डिफाइन करेंगे प्लस सो ऑन अल्फा एन। अच्छा, इसको एक स्टेप और लिख लेते हैं जरा, अल्फा एन प्लस आई, ये एक्स प्लस आई होल पावर एन। अब इसको प्रोडक्ट आप लोगे, व्हाट इट विल बी, एक्स पावर एन प्लस आई, ए प्लस आई डॉट बी प्लस आई, ए बी प्लस आई, सो ए प्लस आई डॉट ए प्लस आई, ए स्क्वायर प्लस आई, राइट। सो एक्स प्लस आई पावर एन, एक्स पावर एन प्लस आई। अब जरा इसका प्रोडक्ट ले सकते हो आप, अल्फा जीरो प्लस आई, अल्फा वन एक्स प्लस आई, सो ऑन, द लास्ट वन विल बी अल्फा एन एक्स एन प्लस आई। नाउ यूज द डेफिनेशन ऑफ एडिशन इन द कोशेंट रिंग। दिस इज अल्फा नॉट, सो एडिशन कैसे होता है, ए प्लस आई प्लस बी प्लस आई, ए प्लस बी प्लस आई, राइट। सो अल्फा नॉट प्लस अल्फा वन एक्स प्लस सो ऑन प्लस अल्फा एन एक्स पावर एन एंड देन इट्स कोसेट प्लस आई। बट ये है क्या, ये एलिमेंट तो पी एक्स है ना आपका, दिस इज पी एक्स प्लस आई, आई क्या है, आइडियल जनरेटेड बाय पी एक्स, तो पी ए तो आई के अंदर है ही, दिस इज सिंपली आई, इट इज द जीरो एलिमेंट।
इज दैट फाइन? यस सर। तो अब दिस जस्टिफाइज माई स्टेटमेंट दैट एक्स प्लस आई नो मोर एल्जेब्रिकली इंडिपेंडेंट. यहाँ एक्स एल्जेब्रिकली इंडिपेंडेंट था, इंडिटर्मिनेट था एफ के ऊपर, राइट? बट यहाँ पे अब ये इंडिटर्मिनेट नहीं रहा के ऊपर, ठीक है? सो दैट इज वाई आई यूज्ड टी इन प्लेस ऑफ एक्स. इनफैक्ट आई कैन नॉट यूज एक्स हियर. इज दैट फाइन? क्योंकि अब तो वो आपके पास एक पॉलिनोमियल आ गया जिसको वो एक्स सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है? सर बोलो. सर आई वॉज हैविंग अ डाउट रिगार्डिंग द रूट। सर दिस रूट इज आर्बिट्ररी रूट ना? आर्बिट्ररी नहीं है, इट्स स्पेसिफिक रूट फिक्स्ड। है, स्पेसिफिक रूट है. एक्स प्लस आयोटा सर इट्स नॉट गिवन इन द इट्स ए स्टेटमेंट इट्स ए ना? यूनिक यूनिक एलिमेंट इन के. हाँ बोलो, क्या पूछ रहे हो? बोलो, प्लीज आस्क. सर इट्स नॉट गिवन इन द स्टेटमेंट ना? व्हाट इज द व्हाट इज नॉट गिवन? सर अबाउट द रूट स्पेसिफिक रूट। नो नो, आई मीन जो स्टेटमेंट है वो बस ये बोल रहा है कि उसके पास बस एक रूट है. करस्पॉन्डिंग यस सर। पॉलिनोमियल हैज ए रूट. ए रूट मतलब सम रूट, एटलीस्ट वन रूट. एक से ज्यादा हो सकते हैं, दैट्स फाइन, नथिंग इन द स्टेटमेंट, बट कम से कम एटलीस्ट वन रूट इज गारंटेड. दैट्स व्हाट द स्टेटमेंट इज. यस सर। सो वी हैव अज्यूम्ड इट टू बी एक्स प्लस आई। नहीं, आई मीन एक्स प्लस आई तो बिकॉज वी नो कि ये एक्स प्लस आई उसका रूट होगा. इट्स अ यूनिक एलिमेंट, ओके ठीक है? इट्स अ यूनिक एलिमेंट इन के एंड इज अ रूट ऑफ द करस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल, ठीक है? इट्स लाइक सेम थिंग. जैसे कि एक्स स्क्वायर प्लस वन ओवर द रियल फील्ड, राइट? तो आई यू नो कि वो वहां पे रूट है उसका, ठीक है? अभी गिव मी सम टाइम. अभी टुडे ओनली एक एग्जांपल डिस्कस करेंगे, तो प्रोबेबली दैट विल एड्रेस योर क्वेरी कंप्लीटली. या सर थैंक यू। सर वन मोर थिंग, समवन वाज हैविंग अ डाउट, सो कैन यू प्लीज लुक इनटू द चैट सेक्शन। लेट मी सी, वो पूछ नहीं पा रहे हैं क्या? उनका ऑडियो क्लियर नहीं है क्या? जिस किसी का डाउट है वो बोल नहीं पा रहे हैं क्या? अच्छा, माइक इज नॉट वर्किंग. आई हैव अ डाउट. पी एक्स इज अ पॉलिनोमियल इन एफ एक्स. एक तो ये राउंड ब्रैकेट उन्होंने गलत लिखा है, ये दिस शुड बी ए स्क्वायर ब्रैकेट, बिकॉज एफ एक्स वी आर कंसिडरिंग पॉलिनोमियल रिंग, नॉट द कोशेंट फील्ड, ठीक है? सो हाउ कैन वी डिफाइन इट एक्स प्लस आई? नो, एक्स प्लस आई आई एम नॉट सी क्या है, आई लिखा है, वन लिखा है, आई डोंट नो. उनको जिनका भी डाउट है उनको बोलना, वो मुझे फोन करके पूछे. इट्स नॉट वेरी क्लियर टू मी. एम आई ऑडिबल? या फाइन सर। तो ओके, सो जस्ट गिव मी अ कॉल आफ्टर द क्लास. ओके, एक्सक्यूज मी सर। हाँ प्लीज आस्क. सर व्हेन वी आर कैलकुलेटिंग पाई डैश ऑफ पी एक्स प्लस आई, सो पाई आफ्टर डैश दैट ऑफ पी एक्स प्लस आई, हाँ. सर आफ्टर दैट द एक्सप्रेशन दैट वी राइट, शुडंट इट बी टी प्लस आई इन प्लेस ऑफ एक्स प्लस आई इन दैट एक्सप्रेशन? नो, देखो ये पाई डैश का ये मैप क्लियर है आपको. समेशन ए आई एक्स आई विल गो टू सिंपली समेशन पाई ए आई टी आई. एक्स जाएगा टी पे, कॉफिशियंट मैप करेंगे वाया पाई. इज दिस क्लियर टू यू? यस सर। ठीक है, तो अब अगर ये पी डैश टी क्या होगा, इसको अगर देखोगे आप, सो दिस विल बी, लेट्स राइट दिस फर्स्ट. सो पी एक्स क्या है? अल्फा नॉट. सो दिस विल बी पाई अल्फा नॉट प्लस पाई अल्फा वन टी प्लस पाई अल्फा एन टी एन. इज दैट फाइन? यहाँ तक कुछ कंफ्यूजन इसमें? यस सर इट इज क्लियर।
इट इज क्लियर नाउ. अब ये पॉलिनोमियल है टी में, के ऊपर. इस पॉलिनोमियल को एवेल्युएट कर रहे हैं एक्स प्लस आई पे. एक्स प्लस आई इज एन एलिमेंट इन के. यस सर, एक्स प्लस आई इज एन एलिमेंट इन के. वी आर एवेल्युएटिंग दिस पॉलिनोमियल एट एक्स प्लस आई सिंपली. दैट्स व्हाट वी आर डूइंग हियर. इज दैट फाइन? इज दैट बट फाइन? सर टी की जगह एक्स प्लस आई रखा है सिंपली. आई मीन पी डैश टी को एक्स प्लस आई पे एवेल्युएट कर रहे हैं. एक्स प्लस आई, आई नो इट्स एन एलिमेंट इन के. तो टी की जगह एक्स प्लस आई रखोगे तो यही तो मिल जाएगा आपको. नहीं? यस सर गॉट इट. ओके, एनीथिंग एल्स? फाइन. सो दिस सेटल्स द स्टेटमेंट एंड हेंस. सो वंस वी फाइंड, वंस वी हैव अ फील्ड कंटेनिंग आइसोमॉर्फिक कॉपी ऑफ एफ इन विच पी एक्स हैज अ रूट, विद द हेल्प ऑफ दिस प्रीवियस एक्सरसाइज वी कैन कंस्ट्रक्ट अ फील्ड एल कंटेनिंग एफ इन एक्चुअल सेंस, वेयर द एक्चुअल पॉलिनोमियल हैज अ रूट, नॉट द करस्पॉन्डिंग वन. इज दैट फाइन? सो दैट मीन्स अप टू नाउ वट वी हैव सेटल्ड दैट गिवन एनी इरिड्यूसिबल पॉलिनोमियल ओवर ए फील्ड एफ, वी कैन फाइंड ए फील्ड के वेयर पी एक्स हैज अ रूट. वी कैन फाइंड एन एक्सटेंशन फील्ड के ऑफ एफ वेयर पी एक्स हैज अ रूट. राइट? दिस इज वॉट वी हैव सेटल्ड. सो इन द नेक्स्ट थियोरम. ओके, सो एक्चुअली आई मीन इट्स 11:06, राइट? सो आई मे नॉट बी एबल टू. सो एनी वे दिस नेक्स्ट थियोरम विल डू टुमारो, बट बेटर टू डिस्कस एन एग्जाम्पल फर्स्ट सो दैट के दिस विल गिव यू ए क्लियर पिक्चर व्हाट इज हैपनिंग. सपोज यू हैव अ रियल फील्ड, टेक एफ टू बी द रियल फील्ड, राइट? नाउ यू कंसिडर पी एक्स, एक्स स्क्वायर प्लस वन, एंड यू नो इट्स एन इरिड्यूसिबल पॉलिनोमियल. इरिड्यूसिबल पॉलिनोमियल ओवर द रियल फील्ड. 2 डिग्री का पॉलिनोमियल है, कोई रूट है नहीं, तो इट विल बी इरिड्यूसिबल. फाइन. तो अभी यू कंसिडर द कोशेंट रिंग. सो पहले तो आई मीन विदाउट नोइंग, आई मीन अभी कोशेंट रिंग की बात नहीं करते. तो ऑल यू नो के एक एक्सटेंशन होगा इसका आर का, जहां पे इसका रूट होगा. इज दैट फाइन? बाय यूजिंग द यस प्रीवियस सर थ्योरम. सो देन देयर एग्जिस्ट एन एक्सटेंशन. सो एक्सटेंशन से व्हाट यू वांट टू कॉल के, कंटेनिंग थीटा सच दैट पी थीटा इज जीरो. दैट मीन्स वो जो पॉलिनोमियल है उसका एक रूट है ये थीटा. फाइन. अभी आप क्या करो, नाउ यू कंसीडर आर थीटा. मीन्स सो नाउ व्हाट इज हैपनिंग, एफ सिटिंग इनसाइड के और के के अंदर थीटा है. थीटा इज अ रूट ऑफ पी एक्स. एफ हो गया आपका आर, एफ है आपका आर हियर द रियल फील्ड. एंड ओके, सो आर द रियल फील्ड, देन कंसिडर द फील्ड ऑब्टेंड बाय एडजॉइनिंग थीटा टू आर. तो ये आर थीटा तो के अंदर है ही कर, बिकॉज आर इज सिटिंग इन साइड के, थीटा इज सिटिंग इन साइड के, सो आर थीटा इज देयर. ओके, वट कैन यू टेल अबाउट दिस आर थीटा? एनीथिंग? डू यू हैव एनी इंफॉर्मेशन अबाउट दिस आर थीटा? जो वेरी फर्स्ट थ्योरम थी इस कोर्स की, वहां पे क्या किया था हमने?
वापस जाते हैं। अच्छा, कैन यू टेल मी कौन से लेक्चर में डिस्कस किया था वो, जो आइदर अल्फा इज ट्रांसेंडेंटल और एल्जेब्रिक, सो आई वांट टू डिस्कस एल्जेब्रिक केस। आई थिंक इसी में होगा। नहीं, या लुक एट दिस, लुक एट दिस, अल्फा इज अल्जेब्रिक ओवर के, एंड इन दिस केस दिस के अल्फा इज सेम एज द पॉलिनोमियल रिंग इन अल्फा ओवर के व्हेन अल्फा इज अल्जेब्रिक। इज दैट फाइन? आर यू गेटिंग द पॉइंट? यस। यस सर। तो यहाँ पे इसका बेसिस क्या था, इफ यू रिकॉल द प्रूफ, व्हाट वाज द बेसिस ऑफ दिस के अल्फा? इफ सो वन अल्फा अल्फा स्क्वायर। अल्फा या एंड सो ऑन, इफ द डिग्री ऑफ पी एक्स इज एन, देन द बेसिस विल बी वन अल्फा अल्फा एन माइनस वन। नाउ कम बैक टू दिस, द सेम थिंग इज हैपनिंग देयर। वहां पे क्या है, थीटा इज एन एल्जेब्रिक एलिमेंट ओवर द रियल फील्ड, थीटा इज एन एल्जेब्रिक एलिमेंट ओवर द रियल फील्ड। तो ये किसके आइसोमॉर्फिक होगा, पहले फर्स्ट थिंग इफ यू उसका थ्योरम में कंस्ट्रक्शन प्रोसेस लगाओगे। तो हमने क्या किया था उस प्रूफ में, आर एक्स से मैप डिफाइन किया था आर थीटा पे, ठीक है, एंड देन कर्नल था सेट ऑफ ऑल पॉलिनोमियल सेटिस्फाइड बाय थीटा। तो कर्नल क्या होगा, लीस्ट डिग्री पॉलिनोमियल सेटिस्फाइड बाय थीटा, लीस्ट डिग्री पॉलिनोमियल बेसिकली द इरेड्यूसिबल पॉलिनोमियल, बिकॉज द लीस्ट डिग्री पॉलिनोमियल विल ऑलवेज बी द इरेड्यूसिबल वन। सो कर्नल आ गया, आइडियल जनरेटेड बाय एक्स स्क्वायर प्लस वन। इज दैट फाइन? दिस डायरेक्टली कम्स फ्रॉम दैट थ्योरम, उसका जो थ्योरम था यहाँ पे, इसके प्रूफ में यही तो किया था हमने। लुक एट द प्रूफ, के एक्स से के अल्फा पे मैप डिफाइन किया, एंड देन फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम यूज किया। व्हाट इज दैट? इससे अगले में होगा। समवेयर वी यूज्ड फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम, दिस वन, दिस कम्स बाय फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम, राइट? सो सेम थिंग इज हैपनिंग हियर, ठीक? तो अब यहाँ रूट ये, तो इसका बेसिस क्या है, वन एंड थीटा, क्योंकि थीटा सेटिस्फाइड डिग्री टू इरिड्यूसिबल पॉलिनोमियल, तो डिग्री टू इरिड्यूसिबल पॉलिनोमियल है, तो ये बेसिस हो जाएगा इसका, बेसिस ऑफ दिस पॉलिनोमियल दिस फील्ड ओवर आर, ठीक है? तो यहाँ रूट थीटा है, तो करस्पॉन्डिंगली आइसोमॉर्फिज्म है, तो यहाँ भी एक रूट होना चाहिए। तो ये जो आइसोमॉर्फिज्म है, ये है क्या, थीटा के करस्पॉन्डिंग या एलिमेंट कौन सा है? कैन यू एबल टू डायग्नोज? x² नो। देखो जरा वापस, अच्छा देखते हैं, हमने उसके प्रूफ पे जो थ्योरम थे उसके प्रूफ पे वापस जाते हैं। आर एक्स से मैप डिफाइन किया कहाँ पे, आर थीटा पे, ठीक है? तो एनी सिंपली आई मीन ए विल गो टू ए फॉर ऑल ए इन आर, ऐसी तो वहां पे मैप डिफाइन किया था, और एक्स जाता था थीटा पे, देन नेचुरली इट्स एन ऑन टू मैप। ऑन टू मैप है तो फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम से मैप आ रहा था आर एक्स मॉड, अगर इस मैप को बोल रहे हैं आप फाई, तो आर एक्स मॉड कर्नल फाई, और ये जो मैप आ रहा था यहां से यहाँ पे फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम से आ रहा था, तो अगर इसको आप फाई डैश बोल रहे हो, तो ये मैप है क्या एक्चुअली, क्योंकि ये मैप आपको पता लग जाएगा, तो फिर आपको पता लग जाएगा, यू विल बी एबल टू आंसर। तो ये मैप है क्या, फाई डैश ऑफ एनी एलिमेंट मे बी एफ एक्स प्लस कर्नल फाई, किस पे जाएगा ये? यस, फाई ऑफ एफ एक्स पे, फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम में यही तो मैप थी,
यू कैन चेक चेक द फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम, वहां पे मैप ऐसे ही आता था, ठीक है। तो फाई डैश ऑफ एफ एक्स प्लस कर्नल फाई सिंपली फाई ऑफ एफ एक्स, दैट्स इट, ठीक है। अब जरा वापस आ जाओ इस पे। तो यहाँ पे है आपका एक्स प्लस कर्नल फाई, ये किस पे जाएगा? फाई ऑफ एक्स एक्स, फाई ऑफ एक्स किस पे जा रहा है? थीटा पे। तो एक्स, और ये आइसोमॉर्फिज्म है क्योंकि ये फाई ऑन टू है, तो ये आपका आइसोमॉर्फिज्म है। तो एक्स प्लस कर्नल फाई थीटा पे जा रहा है, दैट मींस थीटा, अगर यहाँ से इनवर्स मैप देखोगे तो थीटा जा रहा है एक्स प्लस कर्नल फाई पे। तो लुक एट दिस, थीटा किस पे जाता है? एक्स प्लस द कोसेट। यही तो रूट है जो हमने पीछे डिस्कस किया है, यही तो करस्पॉन्डिंग पॉलीनोमियल का रूट था वहां पे, एक्स प्लस आई। इज दैट फाइन? यस तो यहां पे रूट है थीटा, इस फील्ड में देख रहे हो तो आइसोमॉर्फिज्म, आइसोमॉर्फिक इमेज में देख रहे हो तो रूट है कोसेट ऑफ एक्स बाय आइडियल जनरेटेड बाय दिस, ये रूट है यहाँ पे। सो द पॉइंट इज कि एज लॉन्ग एज आपके पास आइसोमॉर्फिज्म है, आप इसको थीटा बोलो, अब ये इसको अगर मैं थीटा की जगह बोल दो आप आई बोल दूं, तो ये आर कॉम्प्लेक्स फील्ड क्या है? कॉम्प्लेक्स फील्ड इज बेसिकली आर ऑफ आई। आई को आप आर के साथ एडजॉइन करोगे, यू यू आर गेटिंग द कॉम्प्लेक्स फील्ड, बिकॉज वन एंड आई इज अ बेसिस। इज दैट फाइन? यस सर तो कहीं कुछ कंफ्यूजन हो, दिस इज द बेस्ट एग्जाम्पल टू सी द थिंग्स इन कॉन्क्रीट सेटिंग, ठीक है। ओके, सो आई एम लीविंग नाउ, इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी नाउ, अदरवाइज आई लीव।